हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल किड्स गुरु पर। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपके लिए एक बार फिर एक सबसे बेहतरीन इक्वेशन लेकर आ चुका हूँ। इस इक्वेशन का जवाब 95% स्टूडेंट्स नहीं दे पाए हैं। वजह क्या है दोस्तों, आप यहाँ पर स्वयं देख सकते हैं, क्योंकि यह इक्वेशन हर किसी से सॉल्व नहीं होती है। दोस्तों 1/x³ इज इक्वल टू x⁴n। अब दोस्तों यहाँ पर आपको x की वैल्यू फाइंड अप करनी है। जी हाँ दोस्तों, x की क्या वैल्यू होगी वह आपको बताना है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर n की वैल्यू भी फाइंड अप करनी है। जो भी इसका उत्तर होगा कमेंट बॉक्स में जाकर आप ज़रूर इसका उत्तर दे दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।